ये जो वीडियो आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे हो, सच एन अमेजिंग कोलैब ऑफ वीवो विथ हर्षवर्धन फॉर रिसेंटली लॉन्च X300 सीरीज। भाई फोन का लुक एंड डिजाइन एकदम जबरदस्त दिख रहा है। BTW in this video, Harshvardhan is capturing telephoto bird shot with the all new Vivo X300 Pro, जो कि मुझे लगता है कुछ खतरनाक निकल के आने वाला है। और ये आपके सामने भाई क्या क्वालिटी है गाइस, एकदम जबरदस्त। वुड यू लाइक टू ट्राई द ऑल न्यू Vivo X300 सीरीज? कमेंट डाउन।